जो सामान ख़त्म हो रहा है वो ले आवेंगे। मैंने किताब ढा ली है, मतलब वो अपने नोट्स बना रखे हैं मैंने। तो ये हेलो जी, राम राम जी सारे ने। तो स्वागत है आपका अपने को नए ब्लॉग में। तो जो भी चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लिया करो, साथ में बेल आइकन का बटन दबा दिया करो। तो ब्लॉग में कर दें स्टार्ट। तो सुबह के बज रहे हैं 9 और मन में तो देश में हेलो हेलो कर रहा है। इसकी आदत आपने दे रही है तो शरारती बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए एक बार कह दी एक के बार कह कर बार बार मैं कहे जाए। तो ये मैंने क्या कराया, शनक पापा का नमकीन दलिया बनाया था और मैंने रुचून चांद तो सुन दिया है। पापा होंगे जब रोटी बनाऊंगी तब तक मैं बर्तन कर दूँ हूँ। तो बर्तन रह रहे और तो मैंने सारे झाड़ू पोछा कर दिया है। लेकिन इन बालका ने कमरा का उदमस्तार किया। उठती है चादर नू बिगाड़ बुगुड़ का वेरा नहीं क्यों अड़ंगा अड़ंगा घेर दे हैं। गणेश शरारती बालक वेरा नहीं कब स्कूल खुलेंगी। ईशाना है तो यार है दिन मत है 50 बार नू पूछा मम्मी बैग लाओगे। ये छोरी कह रहा है बैम बिना बात का नहीं केक करने लग रही ईशाना। ईशाना टाइम पास करे बेचारी, टाइम पास करे के करे। याड़ा अपन ने नमकीन दलिया बना दिया था, थोड़ा सा खा कति चिड़िया जितना है को मैंने न मतलब झाड़ू तो काट दी थी मैंने। और फिर ये दोबारा तो फिर थोड़े थोड़े पत्ते ही गिर गए, पर इतने पत्ते को ना गिरते, पहला ज़्यादा गिरा करते, अब थोड़े ही पड़े हैं पत्ते। चूनो सुन दिया था मैंने और इसमें दलिया बना दिया था मैंने। और आड़े ये बर्तन पड़े तो ये बर्तन और साफ़ करूँगी। हाँ तो जी सारा काम मैंने कर लिया था और मैं सो गई थी। तो ये मैंने चाय वाय पी है और बच्चे थी दूध दिया है बोनवीटा का। और ईशाना तो काट पीट का कुछ संवारने लग रही है। तो दिशु का फ्रॉक था एक, मतलब थोड़ा सा पाट रहा था तो उसकी जो पीछे की डसो है एक तो वह टूट रही थी। तो इसने बीच में काट कर दोनों बड़ जोड़ दिए। या ईशाना मारे मेरा नहीं मेरा मैं भी नहीं कराया करती। तो दिखाओ देखो देखो इसका ये वाला फ्रॉक दिखाई दिशु पीछे ही थोड़ी सी किसने जोड़ा यो देख लो यो दिखाइए इधर पीछे तेडस जोड़ दी है। तो ये वाला फ्रॉक था तो यह पैरती को ना तो ईशाना ने जोड़ दिया है। यह मास्टर माइंड दिमाग इसमें बहुत घना है ना ईशाना कौन है। हाँ, देखोगे इस साइड से आज जो दी थी वो चार तो तू तेरी थी तो मैंने तागा बांध दिया और बीच में छोड़ दी। और मन्ना तो घेरे रखे था मका कोना बढ़िया लगता घेर दे इसने। फिर तो इन्हें देख लो कर करा का आप पे और पैर लिया बाल बुड़वा दिए इसके। ये भी डांस कर है या जीव क्यों काट रही ईशाना। तो मैं भी अपनी कुछ तैयारी कर लूँ, मतलब कई दिन हो गए मैंने पढ़े तो मैं थोड़ी सी अपनी प्रिपरेशन कर लूँ हूँ। तो थोड़ा बहुत मैं पढ़ लूँ हूँ क्योंकि फिर आगे मतलब थोड़ा सा रिवाइज सा रह जाए। तो आज मैं थोड़ा सा मैं पढ़ लूँ हूँ फिर बाद में आपसे मिलते हैं थोड़े से छोटे से ब्रेक के बाद। ईशाना नो गई इसका पर्स क्यों ना क्या तो इन्हें दर्द है नहीं है सब। तो यह देख लो या बन गई है मालनी और बाल भी पूरे बड़े हो रहे हैं। दिखा पीछे न जा चल चल तू कैट वॉक करके दिखा चल। तो देख लो यार दिशु किसी लग गई है बाल भी अंग्रेजा वर्गी लगा लिया अंग्रेजा वर्गी लग गए यार। सोत्या नहीं ये बाल लगा के दिशु तेना ना ये पैर के चार पड़ेगी बाल हेयर बैंड ना लावा जा छोरी इतने टुकड़े क्या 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 काट दिए तेरे मैं पर्स बनवाऊंगी रुक जाए और तेरे क्या तो इसने दर्दे नहीं मारने से तो दर्दे बेटा दर्दे बुलाया ये हेयर बैंड दोनों गई मैं किसी लगी दिखा गा के दिखा। सो क्यूट गर्ल आई मेरी क्यूटी पाई। अच्छा मैंने किताब ढा ली है, मतलब वो अपने नोट्स बना रखे हैं मैंने। तो ये ईवीएस के नोट्स हैं तो मैं इसने थोड़ा सा रिवाइज कर ली हूँ। तो मैंने ये बना रखे हैं अपने ये नोट्स और ये मेरी बेटी ने कर दिया था तो ये मैं बीच में करूँ थी। तो ये मैंने अपने नोट्स बना रखे हैं तो अपने ये मैं आज सारे रिवाइज़ करूँगी। अब मतलब यूँ लगा लो कुछ रिवाइज़ करूँगी कुछ रह जाएंगे। तो जैसे ये विटामिन्स वगैरह उसके नेम वगैरह हो गए जैसे, तो ये सारे मैंने अपना बना रखे हैं मैंने नोट्स। तो ये अपनी सारी मैं रिवाइज़ करूँगी आज।
तो जितना भी होगा देखेंगे कितना के कुछ होगा, क्योंकि एनसीईआरटी वगैरह के हैं जो बुक्स वगैरह उनमें तो ये सारे नोट्स बना रखे हैं मैंने। ये जितना भी होगा आज करूँगी, मतलब थोड़ा थोड़ा रोज़ ही कराया करूँगी, क्योंकि कई दिन हो गए मैंने नहीं बनाए, मतलब कई रिवाइज़ करे तो, क्योंकि बीच में रिवीजन बहुत ज़रूरी है। तो मैं ये रिवाइज़ कर लूँ फटाफट अपने। मैं पढ़न बैठी थी तो जब मैं दुकान में आ गई थी कोई लगाई, तो ये मैं पढ़न फिर दोबारा बैठी थी, तो ये फिर मैंने बरसम उठा के लानी पड़ेगी। तो दीशु बना रही है अपना खेल, के बना रही है, देखो अरिया पर्स करके अरिया दौड़ने लग रही है। देखो तो मैं फटाफट खा लिया हूँ बरसम, तो आगे देखो थोड़ी देर बहुत देर। हाँ देखो इसके भी तनु गालन दादी की शेप वाला बना। ठीक है मैं बताऊँगी तुम्हें। तो बरसम उठा लिया मैं बाज के मम्मी बाढ़ देकर बरसम तो आप उठा लाए थे, तो ये फिर मैंने शाम का ये काम करना पड़ेगा, क्योंकि मैं दिन में पढ़ने बैठी थी थोड़ी ही देर। फिर जब लेडीज़ आ गई थी दुकान में, यो दे दे यो दे दे यो दे दे, तो दुकान में जाते फिर मैं नहीं पढ़ पाई, बस मतलब 10 मिनट पढ़ी थी मैं जाते, बाद में ना पढ़ पाई। कोई नहीं भी तो फिर कल तक कराएंगे स्टार्ट, कल मैं सुबह तय करूँगी, क्योंकि आज मैंने एक शाम तो मूड बनाया है कि मैं पढ़ूँगी, थोड़ा सा रिवीजन होता रहेगा तो अच्छी चीज़ बोल में ना होगी फिर। तो ये तो फिर घर का ही काम शुरू हो गया, शाम के 6 बज गए हैं, तो ये अपना घर का ही काम शुरू हो गया है। तो मैं ये अपना काम शुरू कर दी हूँ, जो भी है मतलब कमरा में तो दोबारा थोड़ा सा बच्चे खिंडा दे हुए हैं, तो वो ही करना पड़ेगा। और बाहर से झाड़ू झूड़ू गोबर काबर गेनी है, बरसम काटनी है, फिर साग रोटी की तय करूँगी। और ईशान के पापा दर फ़ोन कर दी हूँ कि घर में जो सामान ख़त्म हो रहा है वो ले आवेंगे, क्योंकि विनों का अगर लिख कर भेज दे तो व्हाट्सअप पर कर दे, तो देखूँगी व्हाट्सअप पे करना पड़ेगा, क्योंकि घना ही सामान ख़त्म हो रहा है। कई दिन में गई थी ना जाते, फिर तो मंगवाया ना था, जो भी है जीरा हल्दी नमक जो भी है वे भी ख़त्म हो रही, दाल दूल भी ख़त्म हो रही है, तो और सब्जी भी है जो कर वे भी मंगवानी है। तो ये मैं फ़ोन कर दूँ उनको, तो ना तो फिर उनको कहेंगे रात ना आ लिया हो, मैं ये बना लेगा हूँ, तो ये फ़ोन कर दूँ तो अपने ले आऊँगे आराम से। तो यो कुत्ता बाज गया ना, यो सारा दिन हमारा घर ने छड़दम तारे रखा है। यो कुत्ता इतना गंदा है, यो बहुत ज़्यादा निकम्मा, सारा दिन आड़े बढ़िया रहे है हमारी काक धो रही। काका कदे ऊपर बैठ जाएगा, कदे आड़े इसके ठाण में कुछ गद्या न पाड़ेगा, मतलब बहुत बेकार कुत्ता है यो। रोटी तो घेरा पर मेरा जी नहीं करता इसकी घेरने। तो जामुन भी अपनी हरी भरी होगी है, तो उनको कहोगे रोज़ जामुन दिखा दे है, तो दिखानी तो पड़ेगी, इसको जामुन नहीं लगेंगी। शाना के पापा स्कूटी लेके जा रहे हैं, तो आड़े मोटरसाइकिल उनकी खड़ी है, तो ये मैं कमरा में तो झाड़ू काट दी है, तो ये माड़ तोड़ी काट दूँ, पत्ते थोड़े तो बहुत खिंड रहे हैं, तो ये संगवा दूँ मैं। और फिर गोबर भी घेर का आना है। हाँ तो जी 9:30 तो बज गए हैं, तो सब्जी रोटी तो हमने सारे ने खा ली है। तो ये मेरे इतने सारे बर्तन पड़े हैं, क्योंकि आज शाम ने मैं मांजने ना पाई थी, दुकान में लेडीज़ आ गई थी, तो फिर मैं सीधी रोटी सब्जी को लागी। फिर रोटी सब्जी को लागी तो फिर मैं वो पाँच भी मांज दिया करती, जो रोटी सब्जी बना के फिर मैं बर्तन धो दिया करती। तो फिर इसके दादा आगे बोला रोटी बना दो, तो फिर मैं चून चानों सुन के मैंने पहले रोटी सब्जी बना दी थी। तो ये भी इतने सारे बर्तन हो रहे हैं, मेरा कति जी नहीं करता, मांजने तो पड़ेंगे, क्योंकि बड़े बर्तन देख कर जी सा घबरा जाए। तो ये मैं फटाफट पहले बर्तन धो दूँगी। तो ईशाना रोने लग रही है ना, क्या मेरे पास कुत्ते पड़ गए थे, तो बाहर रोट राटी कुछ गिरने गई होगी। तो ये बहुत बड़े काम पड़े हैं मेरे, तो मैं बर्तन धो दूँ, फिर बरसम काटूँगी, कितने डांगरा ने पानी पियाऊँगी, तो दुकान में भी सामान खिंडा पड़ा वो भी करूँगी। तो यूँ लगा लो मैंने बज जाएंगे 10:30 तो आराम तो बजे जाएंगे। और फिर दूध दाद भी न दूँगी, फिर गर्म पानी करके ले जाऊँगी, घना ये काम पड़े से। खाना मेरी हेल्प करेगी। तो टमाटर खाने नहीं थे खासी में, तो जाते फिर कटवा तो लिए थे, फिर पाछे बताई मैं ये मत खाओ, आलू का पापा ने आलू छोड़ दिए। ठीक है ये छोड़ दिए। और ये बात बेटा ये रोटी के जो टुकड़े हैं ना ये कुत्ते आगे डाल दे। तो ये देख सको आप कितने सारे बर्तन हैं, बहुत होने का सन है। बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की कमी जरा है, हर चीज खास है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जी। तो मैंने तो ये सारे बर्तन धो दिए हैं, देख लो कितने चमके हैं गति। बर्तन सारे मैंने धो दिए हैं, ये मैं बेसन पानी पिया दूँ हूँ। तो बर्तन मैं मांजी थी सारे, तो ये मैं गाना पानी पियाना आ गई थी। तो ईशाना थी मैंने दे दिया था फ़ोन, मैं कहा बेटा तू बना दे, लेकिन ये इतनी शरारती है कति नहीं मानती। तो आड़े मैंने ये पानी खिंडा दिया है, क्योंकि इसमें मम्मी हाथ धोया करे, तो सानी जुकर बेक है फिर धार काटने तो हाथ धो दे, तो फिर वो पानी ना पीवे ये।
तो मन आड़े वो सारे दोरा दर रखे है ड्राम, क्योंकि इतनी दूर तो फिर पानी ले आना मुश्किल हो जाए, तो जाते फिर मन आड़े दर रखे है यो ड्राम की गल गल पानी पियाई जाऊँ। और यो कुत्ता फिर दोबारा आ गया, दिन में भी आया था, आपको दिखाया था। यो कुत्ता हमारा सारा दिन भीतर बढ़िया रहा है और मन यो कति पसंद नहीं। तो ईशा नाड़े बन रही है कैमरामैन, बहुत मुश्किल तो मानना है, कति नहीं मानती, यू कह मैं ना बनाती मेरा नाटक चला जाएगा। तो सबसे पहला मैं प्या दी हूँ बाछड़ा न पानी, क्योंकि बाछड़ा हमारा जूठा ना पीता गा का, तो पहले मैं सबसे पहले बाछड़ा ही नहीं प्या दी हूँ। मम्मी कहती एक दिन उबलियो ना पीता, मगर बेरा ने थोड़ा पीवियो पानी कती। तो जब बतावती कि वो ना गा का जूठा पानी ना पीता, बेरा ने मारे तो डांगरे सारे ही से आवे, जो मतलब बालक है ना वे अपनी माँ का पानी जूठा ना पीते, इसे डांगरा हमारे तो सारे। तो बाछड़ा थी मैंने पानी दर दिया था, और साथ के साथ वो गोबर भी सामर दूँ हूँ मखा, क्योंकि फिर काट कूट कर हमारी गाय तो इसी सुगली है, काट कूट कर कुछ उतना बुरा दिन तार दी है। तो फिर मगा ले गल गल गोबर भी सामर दूँ हूँ। तो फिर बाछड़ा ने तो पानी थोड़ा बहुत पिया होगा, क्योंकि थोड़ा ही पीवे है यो, लेकिन गाँ हमारा चोखा पानी पी ले है। तो ज़्यादा आड़े दौरे ड्राम दर रखे है, क्योंकि फिर इतनी दूर तो बार बार में चक्कर काटे जाने, तो फिर ज़्यादा आड़े दौरे दर रखे है। तो साइड में 2 ड्राम और धरे हैं, लेकिन यो एक स्पेशल गा खतरा है कि जो ठान टूण धोना हो तो अपना आड़े ही आड़े कर देवे। तो गाती भी पानी पिया दिया, तो पानी भी आपने पिया दिया है। तो ये मैं फटाफट बरसम और काट दूँ, फिर दूध सारे आने दूँगी। हाँ दुकान में भी तो पढ़ाई भी, तो दुकान भी करना पड़ेगा। तो ईशाना इतनी निकम्मी है तो चिप्स खान लग रही, देख लो रात में रोटी खा के राजी नहीं, रोटी भी आधी खाई बोले मेरे तो दांत में चुभ है, मेरे तो गला में दर्द हुआ है, मेरा तो नो हुआ है। और चिप्स खाते हैं इसको कुछ भी नहीं होता। दूसरा चिप्स का पैकेट पड़ा है भी इसने, देख लो। मैं की चिप्स मन तो ऊपर धरे थे टाट पे, ऊपर से भी तार ले किथवा देख लो। सारी बरसम तो काटूंगी नहीं मैं, आज 2 गठड़ी लाए थे तो 1 गठड़ी काट दूँ मैं बरसम की। तो यार मैंने फिर दोबारा से ईशाना बुला ली थी कि मगा मैं एक बार बरसम काट दूँ, तो आ जाए बेटा। पर वह छोरी यूँ कही, मतलब दिन में तो 50 बार पूछेगी, बोले बैग लेकर आओगी मेरा, या चिप्स खाते न, चिप्स दोगी तो 2 पैकेट ऑलरेडी वह खा चुकी है। तो मैंने छोटी छोरी थी फिर 4 लेकर आए थे, एक छोटी छोरी थी दिया और एक हमने दोनों वाला खाया था। तो आड़ा मैं का बरसम काट दूँ हूँ। तो ईशाना बार बार में भी आड़ा ठणकन लाग रही है, बोली मैं ना करती, मखा बेटा काट दे कोई बात है। तो मैं उसका कहने आसन लाग रही हूँ बरसम काटती काटती। तो मैं आज 2 गठड़ी लेकर आए थे हम बरसम की, क्योंकि ज़्यादा हो रही है बरसम। तो मखा ईव काटते हूँ फिर, क्योंकि सवेरे उठूँ मैं जब तक लाइट जा ही तो ना पाती, पर मैं एक आधी बार कस्सा कर जाऊँ। तो मैं 6:15 बजे सी के आसपास उठूँ मैं, ये भी लेटे कर दूँ, क्योंकि फिर स्कूल में जाने लग जाएंगे बच्चे, तो फिर मैंने जल्दी उठना पड़ा करेगा, क्योंकि फिर बस निकल जाया करेगी बच्चे की, और इनकी रोटी बनानी पड़ा करेगी। तो फिर मैं थोड़ा सा हरकत सी कर रही हूँ। तो सुबह 6:15 बजे के आसपास उठूँ मैं, तो जाते फिर ही बरसम काट दूँ हूँ मैं। और बिरानी आवाज़ किया हुआ बाहर, तो मैं ज़्यादा थोड़ी सी डूंगी थी, तो थोड़ी थोड़ी बरसम लगानी पड़े, क्योंकि ज़्यादा लगावांगी बरसम तो फिर इसका पानी बन जाए, तो बरसम थोड़ी थोड़ी लगा कर काटनी पड़े है। तो मैं खाली बरसम काट दूँ फिर, क्योंकि सुबह फिर लेट हो जावांगे, क्योंकि फिर इबे काट दूँ मैं सुबह, कई बार लाइट पाती भी को ना। तो फिर ईशाना के पापा यूँ कहते बार बार मैं कि वो दवाई बना दे, मैं एक बार बरसम काट दूँ, क्योंकि फिर मन भी आलकस हो जाएगा, तो सुबह फिर काटने नहीं पाऊँगी मैं। माँ बरसम काटने दो फिर उसके बाद बनाऊँगी। माँ पहला तो ईशाना रोने लग रही है कि मैं ना बनाती वीडियो। मैं बना दे बेटा, थोड़ा सा लंबा बन जाएगा वो लोग। तो जाते मगर ईशाना थी, फिर मैं लोभ दी माँ तेरा बैग लेकर आऊँगी, नो करूँगी। तो जब यह वीडियो बनावे हमारी छोरी इतनी कसुत्ती अड़बादन है, तो ये बोली कितनी की रहेगी माँ, बस 2 मिनट का काम रह गया है। तो मगर बस काट दिए मैंने बरसम, तो ये बस होएगी इस एक के काटूँगी, क्योंकि फिर ज़्यादा काटूँगी तो सारी ख़राब सी हो जाएगी, फिर गाना नहीं खाओगी। तो एक काल काट दूँगी, और एक ही मैंने काट दी है बरसम। देख लो मैंने कदे बरसम काटे भी नहीं थी, तो फिर भी सासरा में करना पड़ा है, सारे काम करने पड़े हैं, वही बात है। सासरा में नाट्या तो पारना पड़ा करे, तो बरसम भी काटनी पड़ा करे, लानी भी पड़ा करे, सारे काम करने पड़ा करे। तो मैं बरसम बरसम तो काटनी ही पड़ेगी, पर कुछ ना है 5 मिनट में बरसम कट जाए, क्या हाथ तक काटनी है मैंने, या तो मोटर है मतलब बिजली की है, पहले होया करती मुश्किल, क्योंकि पहले हाथ तक काटा करती, तो ये भी इतनी मुश्किल ना होती, बिजली का ही तो है, पट्टा चढ़ाया और फटाफट काट दी बरसम, बस कुछ भी ना लागता।
नो है एक काम बन जाए भाई। हाँ बरसम बरसम काटती है वो, काट के तो मम्मी ले आ रहे हैं। दूध गर्म कर कर देती हूँ तो उसके बाद फिर दुकान का रह जाएगा। यार मैं गर्मा गर्म बच्चा का थोड़ा नवाया नवाया दूध मीठा कर दी हूँ, क्योंकि मैं और ईशाना के पापा तो हम तो फिक्का ही दूध पिया करा, क्योंकि मेरी तो शुरू से ही आदत है, मैं तो हमेशा ही तो फिक्का दूध पीऊँ। और नो क्या करा फिक्का दूध सेहत खातिर बहुत अच्छा हुआ है, लेकिन हमारे बालक को नहीं मानते, मीठा ही दूध पीवे हैं। फिक्का पिया तो नो इसमें तो कोई में टेस्ट ही ना है, तो बच्चा थी मैं मीठा दूध कर दिया करूँ। फिर मैं भी वो घरेलू नुस्खा है वो तैयार करने लग रही हूँ गले की खांसी का। तो यो नेचुरल शायद है जो हमने मतलब निकलवाया था एक बार घर पे, तो वो बच रहा है और भी है भी, तो फिर इसका मैं बना लग रही हूँ यो होम रेमेडी। तो फिर यार ले आएंगे हम सारे जने, तो देखो कितना कुछ आराम रहेगा। तो ये भी सारे मैंने समेटने हैं और यो शटर नीचे कर दो हूँ, तो ये सारे ठीक करके फिर बाद में सोऊंगी नहीं, फिर मैंने दवाई तैयार करनी है गले की खराश की। क्या मिलाया है में? इसमें मैंने शहद मिलाया है, जो अपना घर का था ना शहद वो मिलाया है, और यो हल्दी मिलाई है। तो यूँ क्या है जब तक अदरक पाछे मिलाऊंगी ना, यूँ अदरक मिलाना चाहो तो बाद में मिला उसको आप, तो फिर अदरक मैं बाद में मिलाऊंगी। तो देखांगे यूँ क्या कमेंट भी सारे पॉजिटिव आ रहे थे उस पर कि भाई बहुत ज़्यादा आराम मिला है। अगर मेरा आराम मिला ना तो मैं भी सबकी बताऊँगी, क्योंकि वह बात है कि भला कराएंगे तो आराम हमारा ही भला कराएगा। क्योंकि यूँ क्या सबके गले में खराश सी हो रही है, गले में दिक्कत हो रही है सबका, तो या मैंने होम रेमेडी देखी है वो तो और भी देखी थी, बाकी इसके ज़्यादा इसमें ना अदरक का रस और मिला थोड़ा। हाँ अदरक का रस मिलाना यूँ क्या थी वह पहले आकर ना इसने अच्छे तक फेंट लियो अच्छी देर तक, मतलब अलग अलग ना रहे शायद, और ये इकट्ठा हो जाए बिल्कुल एक जी मिल जाए इनका गति। तो अच्छी तरह से फेंट लियो मैं थोड़ा सा मेरा के वो वैसे थोड़ा डाउन मिला के, फिर यूँ का इसका 10 मिनट पाछे ऐसा होना शुरू कर दे, क्योंकि हल्दी भी नेचुरल हुआ है और शहद भी नेचुरल हो, मतलब यो कि मैं करते हो मतलब यो एंटीबायोटिक होता होगा कुछ घरेलू ही, तो इस वजह से यूँ का यो लेकर देखो बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। और कुछ भी खट्टा हो या जैसे ये चीज़ नहीं खानी हमने, तो 3 बार हमने नमक के गरारे भी करने हैं और नमक का पानी भी पीना है, थोड़ा थोड़ा 100 ग्राम पानी पीना है। तो ये एक बार करके देख लेंगे, अगर आराम मिलेगा तो अच्छी बात है, बिना डॉक्टर का अपना घर का इलाज हो जाएगा। क्योंकि दवाई तो हमने इतनी खा ली है, तो ये हमारा तो दवाई खाना जी नहीं करता कति, तो ये मैंने कति से ही तैयार कर दिया, ये हो गया है तैयार। तो ये सारे जने ले ले वहाँ 1-1 चम्मच और थोड़ा थोड़ा शायद वो मिला दूँ मैं इसमें, हो गया ना जी देखो बिल्कुल सही हो गया ना। आज ही हल्दी भी बड़ी आड़ी लेकर आए थे विजय वाली, तो वो बढ़िया है उसकी वह हल्दी, तो ये मैंने मिला दिया है। हल्दी तो बढ़िया है यार होगी है तैयारियाँ कति देखो। तो ये मैं इसमें वो और मिला दूँ अदरक का रस, मैंने अदरक भी कद्दूकस कर दी है, तो इसका रस निकाल कर फिर पाछे इसमें मिला कर जब दूँगी मैं। तो मैं वो ले आई हूँ 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच वो मैंने बनाया था जो हल्दी का और शहद का, इसने अच्छे तक घोल के और एकदम ले जाओ। तो कुछ भी ना लेना है इसके ऊपर, पानी पुनी कुछ भी ना पीना है, सो जाइयो। यूँ कहें 10 मिनट पाछा का असर करना शुरू कर दे है, फिर और देश तक क्यों है 1-1 चम्मच लेना है यो, मैं आधी कटोरी पीऊंगा यो पहले यो तो ले लो आधी चम्मच मटा कती गला ना पाड़ोगे क्या आप, चल लेके देखियो ब्रो कि साग टेस्ट कर दे घना गुंडा मेरे पर लिया है ना जा, माँ का पहला आप नहीं दिखा दे ऊपर मुकर कर दिखाइयो, बढ़िया लग गया तो कति सही स्वाद लग गया। अच्छा आपका तो भी असर ना आया करे, दिखाइयो मुँह सही है कोना वो कोना चरचरा आई मन तो स्वाद ना ला गया करे काची काची हल्दी, आप तो सारी चट कर गए कि रसमलाई ही लागी, रसमलाई लागी के एक नंबर। चल देखियो और आराम हो जाएगा ना, तो फिर नो का 3 दिन में पूरा आराम होगा। और दे दे चना मैंने, हाँ इतना और ना देना, हाँ ये दवाई है ना, दवाई का हिसाब से लेनी चाहिए। ईशाना की भी तैयार कर दे, ले ईशाना ले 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 जल्दी, मैं मार दूंगी थप्पड़, ले बेटा जल्दी, मेरा बाबू हो तो तेरा बैग लेकर आऊंगी, 2 बैग 2 लेकर आऊंगी 2 पक्का पक्का, मैं ईशाना थप्पड़ लगा दूंगी बेटा, आजा है कल लेकर आऊँ कल ठीक, कद लेकर आना तो बता, तो कद लेकर आना बता, मार्च के महीने में लेकर आऊँगी, जल्दी से लेके दिखा, दवाई फटाफट ले जाए सारी।
ले ले जल्दी से बेटा, ले ले। खट्टी पहले खा के देखिए, ये शायद मिला रखे इसमें, जल्दी कर। दिखा मैं 5 गिनूंगी, दिखा ले जाएगी। 1, देखा कौन विनर होगा। 1, अच्छा 10 गिनूंगी। 1 2 3 4 5 6 7, जल्दी ले ले, पिटन वाली हो रही है, जल्दी ले ले। 8 9 लास्ट एंड बाबू जल्दी ले ले बेटा, ले ले जल्दी से। दिखा किसी ने ये पानी ना पिए इसको, पर ये सारी गिर दी पागल ने। देख तेरा मैं बताऊंगी, रुक जा तू। ये मालिक मैं भी वाला काहे भर गई हूं कभी जमाए। मैंने दवाई हूं तो मैं ले तो लिया, पर मैंने यार दे अच्छी ना लगा अगर कच्ची कच्ची। ये मालिक है यार, वे तो जब भी खा गई थी, क्यों कर ले हूं पहले एकदम ले कदे मैं दूध पिया, मेरा सारा उल्टा पड़ जाए। ईशाना ले ले। इतना गंदा टेस्ट था इसका, माँ की सुन काल मेरे बना ली जा। मन तो आज इतनी मुश्किल तो लिए, मेरा बूढ़ा जी हो गया। मेरा रात ने नींद क्यों कराओगे, कहा और दे इसका पापा। ये तो गला में बेगी में करने लग गया। यो तो इसी बुंडी दवाई थी ईशाना किसी लगी। आई सच्ची मिलना ले होती छोरी का खोट कौन है। हाँ ईशाना सच्ची में बना ले होती तो है, घना बुंडा टेस्ट था, पर वो लोग असर कर है। देखेंगे अगर मेरा असर हुआ तो कल फिर मैं लेने तैयार हूँ। तो ये दवाई तो हमने सारे ले ली है, बाकी मैंने लग असर होगा क्योंकि मेरे थोड़ा गल में थोड़ी सी हलचल सी हो रही है। तो ये मैं तो गर्म पानी और कर दूँ, फिर अपना सोने की तैयारी करूँगी मैं, फिर सारा काम लास्ट हो जाएगा। तो आज को लोग मैं आड़ाई कर दूँ मैं, चल इधर जाकर करूँगी दी एंड। मैं पानी और गर्म कर लूँ। क्या कहती बोल बोल बोल। तो आज का व्लॉग मैं आड़े कर दी हूँ मैं दी एंड। तो फिर मिलेंगे एक और नेक्स्ट व्लॉग में। ईशाना टाइम पता कितना हो गया, 11 बज गए होंगे देख। हाँ पूरे 11 बज रहे, देख दिखा दूँ मैं अपने 11 बजे को, पूरे 11 बजे मेरा काम निपटा है। तो ईव मैं सोने की तैयारी करूँगी, मैं थोड़ा देखूँगी व्लॉग एडिट करूँगी या नहीं तो फिर सोऊंगी मैं। सुबह एडिट करूँगी और सुबह ही डालूँगी व्लॉग ने। तो अभी देखते हैं, तो आज का व्लॉग आड़े कर दें। हाँ फिर मिलेंगे एक और नेक्स्ट व्लॉग में। बाय बाय एंड टेक केयर।